हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू मेरठ किचन। आज हम आपके साथ काढ़े की रेसिपी शेयर कर रहे हैं। अगर किसी को बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी जुकाम हो गया है तो इस काढ़े को बनाकर पी लें या उसे पिला दें, बहुत जल्दी आराम मिलेगा। अगर 2-3 बार बनाकर इसे पी लिया तो कोई भी दवाई खाने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। काढ़ा बनाने के लिए हमने लिया है 4-5 लौंग, 7-8 काली मिर्च, एक छोटी इलायची, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 6-7 तुलसी के पत्ते, 1 स्पून अजवाइन, थोड़ा सा काला नमक और 1 गिलास पानी। अब हम सबसे पहले अदरक को छील कर इसको अच्छी तरह से कूट लेंगे। हमने अदरक को कूट लिया है। अब हम इसमें लौंग, काली मिर्च, छोटी इलायची और तुलसी के पत्ते सब कुछ डाल देंगे और अदरक के साथ उनको भी अच्छी तरह से कूट लेंगे। सब चीज़ों को कूटकर हमने एक मिक्सचर रेडी कर लिया है। अब हम गैस पर पैन रख देंगे और उसमें पानी डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे अजवाइन और जो हमने मिक्सचर बनाया था उसको भी हम इसमें डाल देंगे और सब चीज़ों को मीडियम फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक कि ये पानी आधा ना हो जाए। हमारा पानी देखिए खौलना शुरू हो चुका है। अभी हमें इसे और पकाना है जब तक कि ये पकते पकते आधा ना रह जाए। आप देख सकते हैं हमारा पानी आधा हो चुका। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको चाय छानने वाली छन्नी से छान लेंगे। अभी जो ये हमारा मिक्सचर बचा है इसे आप फेंकें नहीं, इसमें एक बार और पानी पकाकर आप उसको यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे काला नमक, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें और इसको जिस किसी को भी सर्दी खांसी जुकाम है उसको गरम गरम पीने के लिए दें। यह बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा। अगर आपको हमारे काढ़े की यह रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही कमेंट करके हमें बताएं कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। और नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए प्रेस करें बेल आइकन को। इसी के साथ आप सभी को राधे राधे।